देख ले, वो चेक कर ले। नहीं, हाँ थोड़ा सा इनकी ये ना बट खुश्क पानी का थोड़ा सा डाल, ताकि पानी थोड़ा खड़ा रहे ना, तो पता चलता है कि वो पानी नीचे जा रहा है। थोड़ा पानी डाल वो, उसके अलावा देखना वो सारा नीचे जा रहा है, अंदर जा रहा है। और लाया पत्थर है ये ना वो नीचे जा रहा है, सारा पानी नीचे जा रहा है। थोड़ी मिट्टी डाल रहे सर जी, इजाजत है क्या जी? मर्जी है, काम है तो चला जा, नहीं है तो फिर मौजा मौजा कर। जी है वो शादी है, समझ सीनियर है। अच्छा वो जाना जी खत्म थे बंगले तो भी अगे। अच्छा चले, मैं एक मिनट वीडियो में। क्योंकि मेरा लाइसेंस वगैरह बने हुआ है यार, मेरे नाल आ जा। ओके जी, एंजॉय करें। चलो जी, हैंग हो गया जी, हैंग हो गया।